भिलाई छत्तीसगढ़ में कह सकते हैं कि 18 जून से मानसून शुरू हुआ है और उसके बाद से मेरे घर के सामने का ये प्यारा सा गुलमोहर का पेड़ बहुत खूबसूरती से अपने फूल पत्तियों को ज़मीन पे बिखेर रहा है। वेलवेट, रेड वेलवेट कारपेट टुवर्ड्स भोलेनाथ। वाह, व्हाट अ ब्यूटीफुल कारपेट, इज़न्ट इट? बहुत सुंदर। देखो, पूरी गुलमोहर की पंखुड़ियाँ ऊपर से गिर रही हैं नीचे, और पूरा जो ये जगह है ऐसा लग रहा है जैसे रेड वेलवेट कारपेट बिछा हुआ है। बहुत खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। वेरी नाइस, वेरी नाइस।